तो दोस्तों कैसे हैं सभी लोग। सो भाई आज मैं निकल गया हूँ बाहर घूमने जाने के लिए और मैंने बुक किया यहाँ पे पिक मी श्रीलंका में। और वहाँ से गाड़ी जो बुक आई भाई मारुति की 800 आई हुई और उसके मैंने भाई हमने निकल गया बाहर जाने के लिए। तो सामने देखते हैं ये है श्रीलंका का सिटी। थोड़ा सा मॉर्निंग का टाइम है और ट्रैफिक है ज़्यादा। सबसे पहले आप लोगों को क्या कर लो, हमारे वीडियो को फटाफट लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लो। लेट्स चलते हैं, दिखाते हैं भाई आज मॉर्निंग व्यू श्रीलंका में कैसा कितना ट्रैफिक है, क्या सिटी है उसका दिखाते हैं। चलिए चलते हैं और दिखाते हैं आपको श्रीलंका का व्यू। सो ये निकल चुके हम लोग, आप देख सकते हैं कि कितना ही ज़बरदस्त मॉर्निंग का व्यू है। जिस तरफ आप देखिए पूरा ग्रीनरी ही ग्रीनरी नज़र आती है।